टॉप 3 स्मार्ट एंड अमेजिंग गैजेट्स बताऊंगा, लेकिन उससे पहले लड़के हो तो लाइक कर देना, लड़की हो तो भी लाइक कर देना। अगर आपको अपना नाम लिखना आता है तो भाई कमेंट में नाम लिख देना। नंबर 1 दोस्तों, इस मिर्ची को देखो, ये असली नहीं नकली है। इसके अंदर आप सुई को रखने के साथ साथ और भी बहुत सारी छोटी छोटी चीजों को रख सकते हो, है ना कमाल की चीज। नंबर 2, अब इस प्रोडक्ट को देखो, इसको चार्जर की डाटा केबल में लगाकर कुछ इस तरह से चिपका सकते हो, क्योंकि इसके अंदर मैग्नेट्स लगी हुई है जिसकी वजह से ये आसानी से चिपक भी जाती है। नंबर 3 पर है ये वाला गैजेट, इसको आपने कपड़ों के साथ मशीन के अंदर छोड़ देना है, जिससे बाल रेसे जो भी होंगे वो इस पर चिपक जाएंगे, जिनको आप आसानी से निकाल भी सकते हो।